कोई भी बोलो, इतने बैठे हो, क्या आप नहीं जानते जब आप पाप करना चाहते हो तो आपके अंदर कोई बोलता है कि नहीं कि आप पाप करने जा रहे हो, गलत है, मत करो? आप बोलो, अंदर से आवाज आती है। वही परमात्मा सबके अंदर बैठा हुआ है। तो हमको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, एक सेकंड अंदर ही पूछ लो, आपको उत्तर आ जाएगा। ये मत करो, ये करने लायक नहीं है, पर मन कहेगा करो, इसमें सुख मिलेगा। तो मन की आवाज और परमात्मा की आवाज, गुरु की आवाज को जो समझ पाए वही साधक होता है। वो बड़ी झीनी आवाज होती है, बहुत गलत है, मत करो। पर मन ऊपर से जोर से बोलता है बड़ा सुख मिलेगा और मार देता है। हम जितना अपराध होता है वो मन के कहे पर चलने पर होता है।